ପିଲେ, ଗତ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ରେଖା ବିଷୟରେ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଏବେ ଆମେ କୋଣ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା, ଯାହାକୁ କି ଇଂଲିଶରେ ଆଙ୍ଗଲ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଇଥାଏ। ଆମେ ଗୋଟିଏ ସମତଳରେ ତିନୋଟି ବିନ୍ଦୁ ନେବା, ଯେଉଁ ତିନୋଟି ବିନ୍ଦୁ କି ଗୋଟିଏ ରେଖାରେ ନାହାନ୍ତି, ଏବଂ ସେମାନଙ୍କୁ ଆମେ ରଶ୍ମିମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଯୋଗ କରିଦେବା। ତାହେଲେ ମୁଁ ଏଇ ତିନୋଟି ବିନ୍ଦୁର ନାମ ଦେଇଦେଉଛି ଏ, ବି ଏବଂ ସି ବିନ୍ଦୁ, ଯାହାକୁ କି ଆମେ ବି ସି ରଶ୍ମି ଆଉ ବି ଏ ରଶ୍ମି ଦ୍ୱାରା ଯୋଗ କରିଛେ। ଆମକୁ ଯେଉଁ ଚିତ୍ରଟି ମିଳିଲା ଆମେ ତାକୁ ଏ ବି ସି କୋଣ ବୋଲି କହିପାରିବା, ବା ବି କୋଣ ବୋଲି ମଧ୍ୟ କହିପାରିବା। ଯଦି ଆମେ ସେଇଭଳି ଦୁଇଟି ରେଖା, ଦୁଇଟି ସରଳ ରେଖାକୁ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରାଇବା, ତାହେଲେ ଆମକୁ କେତୋଟି ପିଲା କୋଣ ମିଳିବ? ଚାରୋଟି କୋଣ ମିଳିବ। ତାହେଲେ କହିଲ ଦେଖି, ଚାରୋଟି ଏକ କୋଣର ନାଁ କ'ଣ ହେଇପାରିବ? ତାହେଲେ ଆମେ ଏଇଠି ଓ କୋଣ କହିପାରିବା କି? ନା, ଓ କୋଣ ବୋଲି କୌଣସି ପ୍ରକାର ଏଠି କୋଣ ନାହିଁ। ତାହେଲେ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଏହାକୁ ନାମକରଣ କରିଦେବା। ଏହି ସରଳ ରେଖାଟିର ନାମ ଆମେ ଏ ବି ଦେଲେ, ଆଉ ଏହି ସରଳ ରେଖାର ନାମ ଆମେ ସି ଡି ଦେଲେ। ତାହେଲେ ଆମକୁ କେତୋଟି କୋଣ ମିଳିଲା? ଚାରୋଟି। ଏ ଓ ସି କୋଣ, ସି ଓ ବି କୋଣ, ବି ଓ ଡି କୋଣ ଏବଂ ଡି ଓ ଏ କୋଣ। ତାହେଲେ ଆମେ ଏହି ପ୍ରକାର ଚାରୋଟି କୋଣ ପାଇଲେ। ପିଲେ, ଏବେ ଆମେ କୋଣମାନଙ୍କର ଅନ୍ତସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ ଏବଂ ବହିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା, ଯାହାକୁ କି ଇଂଲିଶରେ ଇଣ୍ଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ଆଉ ବହିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁକୁ ଏକ୍ସଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତାହେଲେ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟେ କୋଣ ଅଙ୍କନ କରିବା। ଏ ବି ସି କୋଣ, ଏ ବି ସି କୋଣ, ଏ କୋଣର ମୁଁ ଏ କୋଣଟାକୁ ଏଇପଟେ ଆଉ ଏଇପଟେ ଅସୀମ ରୂପେ ବିସ୍ତୃତି କରାଇପାରିବି, କାରଣ ଏମାନେ ରଶ୍ମି। ତାହେଲେ ମୁଁ ଏଠି ଯଦି କୌଣସି ବିନ୍ଦୁ ନେଉଛି ଆଉ ସେ ବିନ୍ଦୁର ନାଁ ମୁଁ ପି ଦେଉଛି, ତାହେଲେ ଆମେ ଏ ବିନ୍ଦୁକୁ ଇଣ୍ଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍, ଇଣ୍ଟେରିୟର୍ ପଏଣ୍ଟ ବୋଲି କହିପାରିବା, ଏବଂ ଯଦି ମୁଁ କୋଣର ବାହାରେ କିଛି ବିନ୍ଦୁ ନେଉଛି ତାକୁ ଆମେ ଏକ୍ସଟେରିୟର୍ ପଏଣ୍ଟ ବୋଲି କହିପାରିବା। ଏମ୍ ଏନ୍, ତାହେଲେ ଏଇ କୋଣର ଏମ୍ ଏବଂ ଏନ୍ ହେଉଛି ଏକ୍ସଟେରିୟର୍ ପଏଣ୍ଟସ୍, ଆଉ ପି ହେଉଛି ଇଣ୍ଟେରିୟର୍ ପଏଣ୍ଟସ୍। ସେଭଳି ଆମେ ଏବେ କୋଣର ଅନ୍ତର୍ଦେଶ, ବହିର୍ଦେଶ ଏବଂ ଆଙ୍ଗଲ୍ ଦେଖିବା। ତାହେଲେ ଆମେ ସେଭଳି ଗୋଟେ କୋଣ ଅଙ୍କନ କରୁଛେ, ଏ ବି ସି କୋଣ। ଯାହାକୁ କି ମୁଁ ସି ଦିଗରେ ଅସୀମ ରୂପେ ବିସ୍ତୃତି ଆଉ ଏ ଦିଗରେ ଅସୀମ ରୂପେ ବିସ୍ତୃତି କରୁଛି। ତାହେଲେ ମୋତେ ଏଇଠି ତିନୋଟି ଅଂଶ ମିଳିଲା। ପ୍ରଥମ ଅଂଶଟି ହେଉଛି ଏଇଟା, ଆଉ ଦ୍ୱିତୀୟଟି ହେଉଛି ଏଇଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଏଇଠି ଶେଷ ହୋଇଯାଇଛି, ଆଉ ତୃତୀୟଟି ହେଉଛି ଏଇ ଜିନିଷଟି। ତାହେଲେ ଏଇଟାକୁ ଆମେ କୋଣ ବୋଲି କହିବା, ଆ ଭିତର ପଟ ଯେଉଁଟା ଥିଲା ସେଇଟାକୁ ଆମେ ଇଣ୍ଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ବୋଲି କହିବା, ଆଉ ଏଇ ଯେଉଁ ବାହାର ପଟଟା ରହିଲା ଆମେ ଆକୁ ଏକ୍ସଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ବୋଲି କହିବା। ତାହେଲେ ଆମେ ଆକୁ କ'ଣ କହିଲେ? ଇଣ୍ଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍, ଆଉ ଆକୁ କହିଲେ ଏକ୍ସଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍, ଆଉ ଆକୁ ସିମ୍ପଲି ଆମେ ଆଙ୍ଗଲ୍ ବୋଲି କହିବା। ଇଣ୍ଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ବା ଅନ୍ତର୍ଦେଶ କୋଣର, ବହିର୍ଦେଶ କୋଣର ଏବଂ ଆଙ୍ଗଲ୍ କୋଣ ବୋଲି ତାକୁ ଆମେ କହିବା। ତାହେଲେ ପିଲେ, ଆମେ କ'ଣ କ'ଣ ଦେଖିଲେ? ଆମେ ଇଣ୍ଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ଦେଖିଲେ ବା ଅନ୍ତର୍ଦେଶ କୋଣର ଦେଖିଲେ, ଏବଂ ଏକ୍ସଟେରିୟର୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ଦେଖିଲେ, କୋଣର ବହିର୍ଦେଶ ଦେଖିଲେ ଏବଂ ଆଙ୍ଗଲ୍ ଦେଖିଲେ। ଏବେ ପିଲେମାନେ ଆମେ ଦେଖିବା କୋଣର ଆମେ ମାପ କେଉଁଭଳି କରିବା। କୋଣର ଆମେ ମାପ ପ୍ରୋଟ୍ରାକ୍ଟର୍ ଦ୍ୱାରା କରିବା, ଏବଂ ଆମେ ଦୁଇ ପ୍ରକାର କୋଣର ମାପ କରିପାରିବା। ଗୋଟେ ହେଲା ଡିଗ୍ରୀରେ, ଯଦି ମୁଁ କହିବି ସେଇଭଳି 90 ଡିଗ୍ରୀ, ଏଇଟା ଡିଗ୍ରୀର ଚିହ୍ନ। ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଆମେ କରିପାରିବା ରାଡ଼ିଆନ୍ରେ, ଯେଉଁଟାକି ପାଏ ରାଡ଼ିଆନ୍ ହିସାବରେ କରାହୋଇଥାଏ। ଆମେ ପାଏ ରାଡ଼ିଆନ୍କୁ 180 ଡିଗ୍ରୀ ବୋଲି ଜାଣିଥିବା। ତାହେଲେ ପିଲେ, ଆମେ ଏବେ କୋଣର ପ୍ରକାର ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। କେତେ ପ୍ରକାର ଆମ ପାଖରେ କୋଣ ଅଛି? ପ୍ରଥମଟା ହେଲା ସୂକ୍ଷ୍ମ କୋଣ, ତାପରେ ଆସିଲା ସମକୋଣ, ତାପରେ ଆସିଲା ସ୍ଥୂଳ କୋଣ। ସୂକ୍ଷ୍ମ କୋଣକୁ ଇଂଲିଶରେ ଆକ୍ୟୁଟ୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ,
समकोण को राइट एंगल एवं स्थूल कोण को ऑब्ट्यूस एंगल बोली कहा जाए। सूक्ष्म कोण केतेबेले कहिबा जदि हमर कोणटी 90 डिग्री ठारु सानो अछि तले मु ई कोणटा को थीटा बोली कहूछि जे कि 90 डिग्री ठारु सानो अछि तले आमे से कोणटा को सूक्ष्म कोण बोली कहि परिबा। राइट एंगल केतेबेले जेतेबेले हम कोणटी संपूर्ण रूपे 90 डिग्री हबो तले आमे ताकु सेतेबेले राइट एंगल बोली कहि परिबा। एवं ऑब्ट्यूस एंगल केतेबेले जेतेबेले हमर ए जो थीटा कोणटी 90 डिग्री ठारु बड़ हबो सेतेबेले आमाकु ऑब्ट्यूस एंगल बोली कहि परिबा। तले पिले आमे समकोण सूक्ष्म कोण एवं स्थूल कोण विषय रे देखिले जहाँ कि कोणर माप हिसाब रे हेतिला। एबे आमे अनुपूरक कोण एवं परिपूरक कोण विषय रे पढ़िबा। अनुपूरक कोण कोण जदि मु दुईटी कोण अंकन करूची ए बी सी कोण एवं मु एठी गोटे बाहु नै जाउची जहाँ फल कि कोणटी दुई भाग हो गला आई पॉइंट ना डी दौची तेल मत कतोटी कोण मिलला दुईटी कोण प्रथम टी है ए बी डी कोण एवं द्वितीय कोणटी है डी बी सी कोण। पिले कहले देखि ए बी सी कोणटी 90 डिग्री कि हाँ 90 डिग्री तेल आम जो ए बी डी कोण एवं जदि मुझे डी बी सी कोण को जोग करे तेल मु 90 डिग्री पाइबी तले एई दि जण को आमे अनुपूरक कोण बा कम्प्लीमेंटारी एंगल बोली कहि पारिबा। इंग्लिश रे याकु कोण कह गला कम्प्लीमेंटारी एंगल बा अनुपूरक कोण। ताले दुईटी कोण रो समष्टि जदि 90 डिग्री हेताए ताले आमे ताकु अनुपूरक कोण कहि परिबा। पिले कहिलो देखि 70 डिग्री रो अनुपूरक कोण केते हबो ताले मते केते दरकार दुई जण मिसिले 90 डिग्री दरकार। 90 डिग्री रो मु जदि 70 डिग्री को फेड़ी देबी ताले 20 डिग्री ताले 70 डिग्री रो अनुपूरक कोण होची 20 डिग्री। एबे आमे परिपूरक कोण विषय रे पढिबा। बा इंग्लिश रे ताकु सप्लीमेंटरी बोली कहा जाए। सप्लीमेंटरी एंगल ताले परिपूरक कोण कोण जदि दुईटी कोणर समष्टि 180 डिग्री हुए ताले आमे ताकु परिपूरक कोण बोली कहि परिबा। ताले मु दुईटी कोण नउची ए बी सी कोण एवं सी बी डी कोण। आम पाखरे केतोटी कोण अछि ए बी सी कोण गोटे एवं सी बी डी कोण। तुम्हें माने प्रोटेक्टर देखि थिबो प्रोटेक्टर गोटे सीधा लाइन होची 180 डिग्री कारण प्रोटेक्टर टी आमर एई भलिया थिला आउ एठु जो एई सीधा लाइन टाकु आमे 180 डिग्री कहि परिबा। तले मु कहि परिबी ए बी डी बोली गोटे कोण अछि जहार मूल्य होची 180 डिग्री आउ सेई ए बी डी कोण टी आमे जदि ए बी सी कोण सहित सी बी डी कोण को जोग करिबा ताले आमको ए बी डी कोण बा 180 डिग्री मिलिबो। ताले मु एठी कहि परिबी ए बी सी कोण टी सी बी डी कोण रो सप्लीमेंटरी एंगल बा परिपूरक कोण। ताले पिले आमे सप्लीमेंटरी पढ़िले कम्प्लीमेंटरी मध्य पढ़िले एबे आमे सन्निहित कोण विषय रे पढ़िबा। ओडिया रे सन्निहित रो माने होची लागी लागी थिबा कोण आउ इंग्लिश रे आमे ताकु एडजेसेंट एंगल बोली कहिथाउ। तले एडजेसेंट एंगल कोण जदि गोटिए समतल रे दुईटी कोण थाए एवं सेमानंकर गोटिए साधारण शीर्षबिंदु थाए एवं सेमानंकर गोटे साधारण बाहु थाए ताहले आमे ताकु एडजेसेंट एंगल कहि परिबा। प्रथमते हला एटा गोटे समतल थिबार अछि ताले मु एठी जो दुईटी कोण लेखुची ए बी सी कोण एवं सी बी डी कोण एमाने गोटे समतल रे अछंती आंकर गोटिए गोटिए शीर्षबिंदु अछि एवं गोटिए साधारण बाहु अछि जोटा कि बी सी रश्मि एवं बी बिंदुटी आंकर साधारण शीर्षबिंदु। ताले आमे ए दुईटी कोण को एडजेसेंट एंगल बा सन्निहित कोण कहि परिबा। ताले एठी आमकु ए बी सी कोण एवं सी बी डी कोण परस्पर को सन्निहित बोली कहि परिबा। पिले से भली मु
आउ गोटे कोण बनाऊँ तुम्हें मैंने कहल देखिए किए का सहित सन्नीहित हो पार मुंदुर ना ओ दौची या ना ए या ना बी या ना सी पिले कहल देखी एटी ए ओ सी कोण सहित सन्नीहित कोण टे किए तले प्रथमे आमे देखिबा ए ओ सी कोण कोटा एई कोण एठी ओ होची गोटे साधारण शीर्ष बिंदु एवं ओ सी को आमे गोटे साधारण बाहु बोली कहि परिबा ताले आमे ओ सी को जदि साधारण बाहु कोचे ताले आमे एई कोण टिकु बा कोण सी ओ बी को ए ओ सी रा सन्निहित कोण बा एडजेसेंट एंगल कहि परिबा से भली तमे बी ओ सी कोण पई मध्य ओ बी को साधारण बाहु नहीं कि आकु सन्निहित कोण कही पार तले आमे ए जो तीनोटी कोण अच्छी ता भितर आमे दुईटी दुईटी कोण को सन्निहित कोण बोली मध्य कहि पारिबा तले पिले आमे सन्निहित कोण विषय रे पढ़िले एबे आमे माने प्रतिप कोण विषय रे पढ़िबा प्रतिप कोण बा अपोजिट एंगल पिले मु कोन करूची दुईटी सरल रेखा को गोटे बिंदु रे छेद करूची जहाँ फल मते केतोटी कोण मिलूची मते चारोटी कोण मिलूची को कोण आमे तार ना करि दबा ए ओ बिंदु देली आकु ए देली आकु बी देली आकु सी देली आकु डी देली मते केतोटी कोण मिलला चारोटी के किए ए ओ बी कोण बी ओ सी कोण सी ओ डी कोण एवं डी ओ ए कोण आमको चारोटी कोण मिलला अपोजिट एंगल कौन जो कोण द्वय परस्पर को सन्निहित नुहति से मानक आम प्रतिप कोण बा अपोजिट एंगल कही पार तले पिले कहल देखी एओ सी कोणर सन्निहित कोण क्या तुम कही पार तुम्हें आकु कही पार ना तुम्हें आकु कही पार कारण ये मानकर साधारण बिंदु ओ ए कोण पर साधारण रश्मि ये ही पारे ए कोण पर साधारण रश्मि ये ही पारे ताले इमान दिजन को छाड़ीदे जो कोणटी बाकी रहिला ए कोणटी बोधे बाकी रहिला ताकु आमे तार अपोजिट एंगल बा प्रतिप कोण कही पारिबा ताले कोण ए ओ बी रो प्रतिप कोणटी किए सी ओ डी कोण एवं कोण ए ओ डी रो ताले प्रतिप कोणटी किए हो बी ओ सी कोण आ तुम्हें माने उपपाद्य रे पढ़ी थी प्रतिप कोण द्वय परस्पर समान जहाँ भी आम ये देखिकी भी कही पार योणटी एवं योणटी परस्पर सामान अच्छी तेल पिले आम एवं प्रतिप कोण भी पढ़िले एवं आम एकांतर और अनुरूप कोण विषय पढ़ा एकांतर को अल्टरनेटिव एकांतर कोण एवं अनुरूप कोण एकांतर कोण को इंग्लिश रे अल्टरनेटिव एंगल बोली कह जाए थाए सॉरी अल्टरनेट एंगल बोली कह जाए थाए एवं अनुपूरक कोण को इंग्लिश रे करस्पोंडिंग एंगल बोली करस्पोंडिंग एंगल बोली कह जाए थाए आमे एबे कोन करूचे दुईटी समांतर सरल रेखा नबा प्रथमटी हेला ए बी एवं द्वितीयटी हेला सी डी एबे मु कोन करूची ए दुई जणको को आउ गोटे सरल रेखा द्वारा छेद करै दोची जहार नाम मु सी जहार नाम मु ई एफ नौची तले मो पाखरे एठी केतोटी कोण हेची आठोटी कोण कोण नंबर एक कोण नंबर दुई कोण नंबर तीन चार पांच छ सात आठ तले आम पाखरे केतोटी कोण रहिला कोण एक कोण दुई कोण तीन कोण चार कोण पांच छ सात एवं आठ ई कोण मानक भितर जो जो कोण समान भली देखिबा पई आमे से मानको अनुरूप कोण कही परिबा आउ जो बाकी रहिला आमे से मानको एकांतर कोण बोली कहिबा तले प्रथमे आमे एकांतर कोण विषय देखिबा तुम्हें माने देख कोण चार एवं कोण छ को आम प्रथम एकांतर कोण कह देख योणटी ता सहित योणटी को एकांतर कहगला ताल आउ जे किए हे आम तीन को
पांच सहित एकांतर कोण कहीपर ताल कोण तीन एवं कोण पांच को आम एकांतर कोण कहले एम आमर एकांतर कोण एबे आम एम भितर अनुरूप कोण मानक देखा मान एक देखा जाए देख पिले कोण छटी बोधे कोण दुई भली पूरा सामान देखापी अच्छी तेल आम कोण छोण दुईर कोण छोण दुई को अनुरूप कोण बोली कहीपर से भली पिले देख लोण पांच टी कहार अनुरूप भली देखा जाण एक अनुरूप भली देखा जा ताले पिले आमे कोण पांच आोण एक को भी अनुरूप कोण कहीपर ताहले आमे अनुरूप कोण विषय पढ़ले तेल पिले आमे माने आज कौन कौन पढ़ले आमे प्रतीप कोण अनुरूप कोण एकांतर कोण तापरे परिपूरक कोण अनुपूरक कोण ये समस्त विषय पढ़ले।